नबी पाक गोश्त लाए मुझे कहा अच्छा जरा गोश्त साफ करो पकाओ और जरा शोरबा ज्यादा करना कहती है, मैंने वो गोश्त लिया साफ करने लगी मैंने कहा हुजूर शोरबा क्यों ज्यादा करना है मेहमान आने वाले हैं कुछ लोगों को आना है तो नबी पाक ने फरमाया नहीं आना तो किसी ने नहीं मुझे पता चला मदीने में खदीजा की कुछ सहेलियां आई है मेरा दिल करता है कुछ साधन बतौरे तोहफा उनको भी भेज दे हजरत आयशा कहती है एक जुमला हल्का सा बेजरर सा बड़ा धीमा सा बच बच के बड़ा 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 अपने आप को मोहताज करके मैंने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप खदीजा का जिक्र बहुत करते हुजूर वो तो उम्र में पंद्रह साल बड़ी थी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने आपको जवान और खूबसूरत बीवियां दी आप खदीजा का जिक्र करते हैं फरमाती है ये बात कह के मैं खामोश हो गई मेरा ख्याल था जवाब आएगा देर हो गई हजूर जवाब नहीं देते कहते मैंने यूं नजर उठा के देखा तो चेहरा मुबारक सुख हो गया और रसूल पाक ने फरमाया आयशा आज बात की है आज के बाद ये बात न करना मैंने कहा हुजूर क्या हुआ फरमाते पहले जलाल था फिर अचानक वो जलाल आंसू में बदला और हुजूर ने रो के फरमाया आयशा तुम सारी बीबियां सुखों के वक्त आई हो खतीजा तो मेरे दुखों की साथी है वो तो मेरी आजमाइशों तकलीफों के साथी उसने तो मेरे साथ वक्त कठन बिताया